बच्चा सारी रात खांसी करता है, बच्चे का नाक बंद रहता है और बच्चे की नींद ही पूरी नहीं होती, सारा दिन डिस्टर्ब रहता है, रोता रहता है। ये कोई कॉमन मसला होता है कफ एंड कोल्ड का, जैसे कि अभी सीज़न स्टार्ट होने वाला है सर्दी का, तो आपके बच्चों में ये बहुत कॉमन होता है, जिसकी वजह से बच्चे भी परेशान होते हैं और इवन वालिदैन भी बहुत ज़्यादा वरीड रहते हैं। बच्चों का स्कूल मिस होता है और वो सारा दिन थके-थके रहते हैं। आज मैं आपको बताऊँगा कुछ ऐसी टिप्स जिसके साथ आप अपने बच्चों के अंदर घर में बैठकर कफ और कोल्ड को बिल्कुल बेहतर कर सकते हैं, और ये वो टिप्स हैं जो आपको हर डॉक्टर रिकमेंड करता है और आप इजी टू यूज है और आराम के साथ आप अपने घर में परफॉर्म कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर वलीद इरशाद है। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करने लगा हूं कि आपके बच्चे के अंदर कफ एंड कोल्ड को आप घर में कैसे बेहतर कर सकते हैं, और इसके साथ साथ आपके बच्चे के अंदर कौन से ऐसे रेड फ्लैग्स हों जब आपने अपने बच्चे को घर में ट्रीट नहीं करना, फौरन डॉक्टर के पास जाना है। इसलिए अपनी वीडियो को एंड तक जरूर देखें। लेकिन सबसे पहले जो टिप की हम बात करेंगे वो होगा कि आपने अपने बच्चे को स्टीम इनहेलेशन देनी है। देखिए, आप थोड़ा-सा पानी लें नीम गर्म सा, और उसके अंदर बच्चे को बिठाएँ बड़ी सेफ पोज़ीशन के अंदर, और अपने बच्चे को आप जो है वो स्टीम दें। लेकिन बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है, पानी गर्म ना हो और बच्चा जो है वो उसके अंदर गिर ना जाए, भाप बच्चे को ज़्यादा ना महसूस हो रही हो। तो आपने अपनी निगरानी में अपने बच्चे को भाप दिलवानी है, जिसके साथ उसका जो एयरवे है वो क्लियर हो जाता है और बच्चे के अंदर कफ कोल्ड जो है वो बेहतर हो जाती है। नंबर 2, आप अपने बच्चे में नेज़ल सलाइन ड्रॉप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन आपको मार्केट से नेज़ल सलाइन ड्रॉप बहुत ईज़िली मिल जाते हैं, जैसे कि नॉर्थसलाइन पी ड्रॉप है। आपको जो छोटे बच्चे होते हैं, स्पेशली वो बच्चे जिनकी उम्र 1 साल से छोटी होती है, उनको रात को दोनों साइड पर अगर आप वो 2 ड्रॉप डाल देते हैं और बबल शक्कर के साथ अगर उसको आप साफ करेंगे, तो जितनी भी सेक्रेशंस होती हैं वो बाहर आ जाती हैं और बच्चे को कंफर्टेबल नींद आती है। तीसरा इसके बाद आ जाता है कि आप अपने बच्चे को सूप दें या यखनी का इस्तेमाल करवाएँ। देखिए, सूप और यखनी जो होती हैं, एक तो वो एनर्जी की सोर्स होती हैं जो बच्चे को उस वक़्त रिक्वायर्ड होती है इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए। नंबर 3 पे आपको अपने बच्चे को जो सूप और यखनी होती है वो आपके बच्चे को जो गला होता है और चेस्ट होती है उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो आप अपने बच्चे को वो इस्तेमाल करवा सकते हैं। चौथी टिप इसके अंदर होती है एक्सेसिव फ्लूइड इनटेक। आप अपने बच्चे को जितना हो सके पानी का इस्तेमाल करवाएँ। आप अपने बच्चे को जूसेस दे सकते हैं, ओआरएस दे सकते हैं, फ्लूइड इनटेक आप अगर वो बच्चा फीड पर है तो उसे एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड दें, और अगर वो बच्चे की उम्र 6 माह से ज़्यादा है तो उसको खिलाएँ भी और साथ पानी का इस्तेमाल भी ज़्यादा करवाएँ। क्योंकि जितनी ज़्यादा हाइड्रेशन मेंटेन करेगा आपका बच्चा, उतनी ज़्यादा उसमें इम्यूनिटी होगी कि वो किसी भी किस्म के इन्फेक्शन के साथ निपट सके और वो उस इन्फेक्शन को ओवरकम कर सके। इसके बाद आ जाता है नंबर 5 पे कि आप अपने बच्चे का जो हेड है उसको एलिवेट कर दें। देखिए, आप अपने बच्चे के हेड को एलिवेट करें, उसके साथ रात के टाइम स्पेशली, ताकि बच्चे को साँस लेने में आसानी होती है। बच्चे का एयरवे बेहतर होता है और बच्चा जो होता है वो रात को कंफर्टेबल होके सोता है और उसका फ्लू भी बहुत हद तक उसके साथ बेहतर हो जाता है। इसके अलावा अपने बच्चे में कोल्ड ड्रिंक्स, जंक फूड जो है, इन चीज़ों से बिल्कुल उसको अवॉइड करवाना है। देखिए, याद रखें, जिन डेज़ के अंदर बच्चे को फ्लू होता है या जिन डेज़ के अंदर बच्चे को कफ होती है, आपने उसको बाहर का कोई भी खाना नहीं देना। घर में बनी हुई चीज़ें इस्तेमाल करवाएँ और कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह या आइसक्रीम वगैरह इनसे मुकम्मल तौर पे अवॉइड करवाना है। इसके अलावा जो लास्ट में अगर हम डिस्कस करते हैं 7 और सबसे इम्पोर्टेंट, जिसमें आ जाती हैं आप ऑयल्स जो होते हैं उसका मसाज आ जाता है। आप उसके लिए ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, आप उसके लिए मस्टर्ड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन ऑयल्स के साथ बच्चे की चेस्ट पे अच्छे तरीके से मसाज करें, इससे एक तो ब्लड सर्कुलेशन अच्छी होती है और बच्चा जो होता है वो बहुत कंफर्टेबल फील करता है और उसको बहुत अच्छी नींद आ जाती है। ये कुछ ऐसी टिप्स हैं जिनको आप अपने घर में आजमाएंगे तो आपके बच्चे के अंदर कफ और फ्लू घर में ही बेहतर हो सकते हैं। अब बात करते हैं कौन से ऐसे रेड फ्लैग्स हैं, अगर ये आप अपने बच्चों में देखें तो फौरन डॉक्टर के पास जाएं, घर में इलाज ना करें। देखिए, अगर आपके बच्चे को चेस्ट इन्फेक्शन के साथ फीवर है और वो 3 दिन से ज्यादा है तो आप फौरन अपने बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाएं। नंबर 2, अगर आपका बच्चा खाना पीना कम कर दे या आपका बच्चा बहुत ज्यादा वीक हो जाए, कमजोर हो जाए, वेट लूज होना शुरू हो जाए उसका। नंबर 3 पे, अगर आपका बच्चा अस्थमा का पेशेंट है, क्योंकि एलर्जी के जो पेशेंट होते हैं उनमें ज्यादातर चेस्ट इन्फेक्शन जो होती है उसकी वजह से भी जो है कफ और कोल्ड हो सकती है, तो उसके लिए आपने अपने बच्चे को घर में वेट नहीं कराना। और उसके अलावा आप अपने बच्चों के अंदर, अगर आपके बच्चे को कफ और फ्लू है और उसके साथ आपके बच्चे को डायरिया है या आपके बच्चे को उसके साथ कोई पेट से रिलेटेड मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, तो भी अपने बच्चे को फौरन डॉक्टर के पास लेकर जाएं। ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिसमें आपने अपने बच्चे को घर में ट्रीट नहीं करना, फौरन डॉक्टर के पास जाना है। देखें, कफ और फ्लू है तो बहुत सिंपल सी एक वायरल इन्फेक्शन है, लेकिन ये आपके बच्चे की जो लाइफ है उसको बहुत बुरी तरह डिस्टर्ब करती है। आपके बच्चे की डेली एक्टिविटी मुतासिर होती है, बच्चे की नींद पूरी नहीं होती, जिससे वो चिड़चिड़ापन होता है और वो डाइट भी अच्छी नहीं लेता और माल न्यूट्रिशन का शिकार होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये कुछ टिप्स हैं जो आप अपने घर में ज़रूर आज़माएँगे और इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा। अपने बच्चों का बहुत ज़्यादा ख़्याल करें, और इस तरह की कोई भी वीडियो से रिलेटेड आपको क्वेश्चन हो, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपके हर सवाल का जवाब दूँ।